I would like to welcome you all to my YouTube channel Anjanaj Education, and we are discussing mystery of the machine cave, which is written by Manoj Das. In the previous unit we discussed that the writer Manoj Das, where he was the eyewitness of the stolen hat of the minister Babu Biru Kishore, and the writer told everything in detail. That means he told the truth to Mr. Maharana, whose condition was not good, because he organized that event, and in his presence the hat on the cap of the person Babu Biru Kishore had been stolen. Tankaro cap ti chori heithila kintu sato kon janinathile. But later when the person ke writer Manoj Das saw Mr. Maharana was sweating, he was in fear. His condition was not good, and he forced himself to speak the truth. Se sato kotha kahiba pai badhya hole je that cape had been taken by that monkey named Zandu. Zandu nei jaichi sei monkey, sei cape ti nei jaichi. And what happened in the next, whether Mr. Maharana told the truth to Babu Biru Kishore or not, that we are going to understand, or that we are going to discuss. Kibhali se nela सत कथा कहले कि नहीं, मिस्टर महाराणा बाबू बीर किशोर को कहले कि नहीं, से विषय आम जानवा. सो श्री महाराणा वाज अवेयर ऑफ द मिस्ट्री बिहाइंड द मिसिंग कैप. सो ही केम टू नो द ट्रुथ फ्रॉम द राइटर. राइटर ठार से सत कथा कौन जानीगले. बट वी विल कम टू नो व्हेदर मिस्टर महाराणा टोल्ड द ट्रुथ टू मिनिस्टर और नॉट. से मिनिस्टर को सत कथा कहले कि नहीं, से हजि कैप विषय. सो ही वाज नॉट क्ल्यूलेस टू द मिस्ट्री, ही एक्टेड स्मार्टली देयर. एंड there in the next unit we will come to know how the person Mr. Maharana used his presence of mind, and what he spoke, and what he told to the minister. Minister se kon kole. But the situation changed suddenly. I saw the minister and Sri Maharana coming out of the veranda. As I told you, the person Mr. Babu Biru Kishore was there in his cabin, and he never wanted to come out from the cabin to se asya pai chaunotle. So what happened, मिस्टर महाराणा वेन्ट टू हिज कैबिन. तांकर केबिन को से गले, एवं फ्यू मिनिट्स लेटर द राइटर नोटिस्ड, देखिले कौन, आई सॉ द मिनिस्टर एंड श्री महाराणा कमिंग आउट टू द वरांडा. वरांडा को से आसिकर प्रवेश करछन्ते. आई डिडंट नो हाउ श्री महाराणा हाड एक्सप्लेन द मैटर टू द मिनिस्टर, बट द राइटर डिडंट नो वेदर मिस्टर महाराणा हाड सेड द ट्रुथ टू द पर्सन बाबू बीरु किशोर द मिनिस्टर. ताकू सतकथा कहले कि ना, से विषय से जानी नांती. बट से माने खुशी रे आसुथिले. बट द मिनिस्टर वाज ऑल स्माइल, से खुशी थिले. इट वाज द मोस्ट रिमार्केबल स्माइल ही हार्ड हिथर टू डिस्प्लेड. सो इट वाज द ग्रेटेस्ट स्माइल द राइटर एवर सीन. देखिथिबा गोटे स्माइल मध्ये बहुत यूनिक लागुथिला, बिकज व्हाट हैपेंड से विषय हम जानिबा. इट इज फुल ऑफ सस्पेंस एंड फुल ऑफ कॉमेडी. बट देन एटलीस्ट हाफ ए डजन कैप्स हैड बीन प्रोक्यूर्ड फॉर हिम, बट I feared with his head where. Even to a boy like me, it was obvious that his bald head wore an aura of martyrdom. So the next we will come to know that how did the minister appear on stage, and how Mr. Maharana explained what. से किभली कौन एक्सप्लेन करिले अबाउट द इंसिडेंट, वेदर ही स्पोक द ट्रुथ टू द पब्लिक और नॉट, दोज हु आर गैदर्ड देयर टू लिसन एंड टू हियर द स्पीच ऑफ बाबू बीरु किशोर एंड मिस्टर महाराणा. एज आई टोल्ड यू, मिस्टर महाराणा वाज ऑर्गेनाइजिंग दैट पर्टिकुलर इवेंट. सो इन द नेक्स्ट यूनिट द नेक्स्ट पाराग्राफ, नो लेस देन 5,000 पीपल हाड गैदर्ड. किसी नहले पाखापाखि 5,000 लोक गैदर होते से जगार. बिफोर द स्पेशली कंस्ट्रक्टेड स्टेज, इट वाज स्पेशली कंस्ट्रक्टेड फॉर द मिनिस्टर टू वेलकम हिम. दैट रिमार्केबल स्माइल स्टिल क्लिंचिंग ऑन हिज फेस, एंड एवरीबडी noticed that there was still a smile. Still there was a smile on the face of Babu Biru Kishore. And kahinge thila smile, we knew about it, that Mr. Maharana had spoken something else, and he should not, or he would not have spoken the truth to the person Mr. or Babu Biru Kishore. So in the next, the lone high school Maharana's tapre hichi श्री महाराणास नाइस द लोन हाईस्कल एजुकेटेड गर्ल अफ द एरिया. से गोटे नाइस मिस्टर महाराणा नाइस
मिस्टर महाराणा कर नाइस जी थिले से थिले गोटे हाईली एजुकेटेड गर्ल ऑफ दैट एरिया गार्लैंडेड द मिनिस्टर से फूल तोड़ा देले मिनिस्टर को ऑन द स्टेज ए प्रोलोंग थंडरियस एपल इज ग्रीटेड दिस इवेंट ग्रीटेड द इवेंट फॉर दैट वाज द फर्स्ट टाइम आवर पीपल सो व्हाट दे हैड ओनली हियर्ड इन द फेट्स ऑफ द एंशियंट स्वयंवर्स सो फॉर द फर्स्ट टाइम द पीपल ऑफ दैट लोकालिटी विटनेस्ड सच काइंड ऑफ इवेंट ऑर्गेनाइज्ड बाय मिस्टर महाराणा भाया गोटे सुंदर जो ऑर्गेनाइज होता है प्रथम थर पर से एरिया लोक मैंने देखी थे बिफोर दैट दे हैड नेवर सीन से देखी नथिले सो इट वाज ऑर्गेनाइज्ड इन अ ग्रैंड वे सो व्हाट हैपेंड द नाइस ऑफ मिस्टर महाराणा गार्लैंडेड द मिनिस्टर ऑन द स्टेज एंड व्हाट हैपेंड ए ग्रोन अफ गर्ल गार्लैंडिंग अ मैन इन पब्लिक मैंने पब्लिक सामने गोटे झील आसिक महाराणा गोटे नाइस आसिकरी से दौला फूल तोड़ा इट वाज फॉर द फर्स्ट टाइम द पीपल ऑफ दैट लोकालिटी वाज और वेयर वाचिंग देन द कोरस ओ माइटी मिनिस्टर सो देर वाज ए सॉन्ग एज आई मेंशन दैट दे स्टार्टेड सिंगिंग एकाठी से गीत गोटे गायबा लगे फॉर द मिनिस्टर एकम्पानीज मैं एकम्पानीमेंट ऑफ टू हारमोनियम्स डिफरेंट इक्विपमेंट्स दे यूज्ड किसी डिफरेंट इक्विपमेंट से यूज करले देन इट वाज श्री महाराणा'स टर्न टू से अ फ्यू वर्ड्स ऑफ वेलकम सो नाउ इट वाज द टर्न ऑफ मिस्टर महाराणा हु वाज ऑर्गेनाइजिंग दैट इवेंट हैड टू स्पीक समथिंग और हैड टू स्पीक फ्यू वर्ड्स टू वेलकम और फॉर द वेलकम सेरेमनी से वेलकम सेरेमनी मिनिस्टर से किसी कहार सो एज द चेयरमैन ऑफ द रिसेप्शन कमिटी ही वाज द चेयरमैन मिस्टर महाराणा आई सॉ हिम आई वाज स्टैंडिंग जस्ट बिलो राइटर जस्ट स्टेज रे ठिया होती द स्टेज मूविंग हिज लेग्स एंड हैंड्स इन अ वेरी ऑकवर्ड फैशन से लेग्स को भल कि मूव करोटे दैट मीन्स इट वाज फुल ऑफ मिस्ट्री ए गोटे बहुत रहस्यजनक एंड ही वांटेड टू नो द रियल ट्रुथ बिकज ही हैड ऑलरेडी सेड टू मिस्टर महाराणा बट मिस्टर महाराणा हैड नॉट येट रिवील्ड द ट्रुथ टू द पब्लिक पब्लिक एपर्यंत सत कथा कही ना सो सर्टेनली दैट वाज नर्वसनेस बट विथ अ सक्सेसफुल एक्सरसाइज ऑफ विल पावर ही ग्राफ्ट द ग्लिटरिंग माइक एंड मैनेज टू स्पीक फॉर नियरली एन आवर गिविंग ए क्रोनोलॉजिकल अकाउंट ऑफ बाबू बीरू किशोर्स अचीवमेंट्स एंड कन्विंग ग्रैटिट्यूड ऑन बिहेफ ऑफ द नेशन टू द डिपार्टेड सोल ऑफ द मिनिस्टर पेरेंट्स बट फॉर हुम द वर्ल्ड वुड हैव बीन विदाउट द मिनिस्टर सो वी वुड लाइक टू मेंशन अबाउट द पर्सन मिस्टर who started speaking about the minister in his speech on the stage and he was explaining all the details and he was glorifying the person Babu Biru Kishore. So I was happy that Sri Maharana did well in his maiden speech. But the greatest surprise was yet to come in the conclusion of observation of Sri Maharana. So the writer, Mr. Manoj Das, who was there, who was watching that event from द बिगिनिंग आरंभ से घटनाटी को लक्ष्य करते कौन कौन घटुची एंड व्हाट वाज हिज स्पीच हाउ वाज हिज स्पीच किभली थिला तांको स्पीच यस इट द पर्सन मिस्टर मनोज दास और द राइटर लाइक इट से तांको स्पीच को से पसंद कले बट द ग्रेटेस्ट सरप्राइज वाज येट टू कम एपर्यंत गोटे ठीक जो आम कह सरप्राइज कौन से आश्चर्यचकित जिनस एपर्यंत आसी नथिला एंड इट वाज गोइंग टू बी रिवील्ड इन द कंक्लूडिंग ऑब्जर्वेशन ऑफ श्री महाराणा शेष जना पड़ा जाऊला जे श्री महाराणा कौन कहते वेल मेनी वुड टेक् श्री महाराणा एज ए पक्का पॉलिटिशियन बट आई कैन स्वेयर दैट इट वाज आउट ऑफ हिज गुडनेस ए गुडनेस अनबैलेंस्ड बाय एक्साइटमेंट दैट श्री महाराणा अटर्ड द लाय से टाइम कौन है जे समस्ते जानते मिस्टर महाराणा इज ए पक्का पॉलिटिशियन बट How did he use his presence of mind and how he balanced that event and how he managed that event and how he explained about the incident. Se incident ti kono se kibholi barnana karibaku chaunchu seta thila bahut unique jinsa seta ame janibaku chaunchu ba seta as a reader we must know about it. Kono ghatiyo jauthila aur Mr. Maharana sato kahiba pai jauthile ki nahi. It was out of his goodness, a goodness unbalanced by excitement that Sri Maharana uttered that the lie. So, as I told you that the writer noticed all the things which was happening before him and he said to the person Mr. Maharana, the truth. Sata kotha ti se koi dele je jhandu nahi jaichi se kepti minister ankara but something different he
टोल्ड टू द पब्लिक किए मिस्टर महाराणा कौन कले पब्लिक को मिछ कथा टिके कहबाटा आरंभ कले से कौन कहले ही सेड हिज वॉइस रेज्ड इन अ क्रेस्केंडो माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स यू ऑल मस्ट हैव हियर्ड अबाउट द मिस्टीरियस डिसअपीयरेंस ऑफ द ऑनरेबल मिनिस्टर स्केप यू थिंक दैट द प्रॉपर्टी इज स्टोलन नॉट यू डोंट यू नेचुरली बट नॉट सो लेडीज एंड जेंटलमैन नॉट सो से कहिबाकु लागिले माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स यू मस्ट हैव हियर्ड अबाउट द मिस्टीरियस डिसअपीयरेंस ऑफ द ऑनरेबल मिनिस्टर स्केप आपण मन समस्त जानिथिबे से कैप विषय रे जुटा हजि जाइछि बोली ग्राम समस्त भाउछु यू थिंक दैट इज प्रॉपर्ली स्टोलन तुम भाउछो समस्त एटा कोन कैप टी चोरी निया जाइछि बट नॉट नॉट एक्चुअली एक्चुअली सत कथा सेटा नो नेचुरली बट नॉट सो लेडीज एंड जेंटलमैन नॉट सो ही रिपीटेड वन्स अगेन के द पर्सन मिस्टर महाराणा से आउ थोर कहवाप चाहिए जे एटा सतरे तांकर कैप टी चोरी है नाही सेठी आउ गोटे जिनस बा गोटे घटना निहित अच्छी बोलकर से कहते श्री महाराणा स्माइल्ड मिस्टीरियसली से बहुत मिस्टीरियसली गोटे रहस्यजनक स्माइल देले से पब्लिक आड़क द मिनिस्टर नोडेड इज बिग क्लीन हेड विच ग्लोड लाइक अ सैटेलाइट मिनिस्टर कथा कहुच जो आउ जी कि बसी चेयर में श्री महाराणा रेज्यूम यू ऑल आर डाइंग टू नो व्हाट हैपेंड टू द केप से केप को लेकर कौन घटी समस्त जानवाक आपण मैंने अच्छा इच्छुक सो आई वुड लाइक टू रिवील व्हाट वाज एक्चुअली हैपेंड इज नॉट दैट सो येस येस नेचुरली यू आर डाइंग तुम समस्त जानवाक बहुत इच्छुक अच्छ सो लेट मी फिनिश विथ दिस एंड आई वुड लाइक टू स्पीक अबाउट द केप ऑफ द पर्सन बाबू बीरकिशोर विच हाज बिन स्टोलेन जोटा को चोरी कर हजि जाइछि बोली ग्राम भाउछु डिसअपीयर हो जाइछि वेल इट इज लाइक दिस अ सर्टेन नोबल मैन ऑफ आवर एरिया हैज टेकन इट अवे एंड देन मिस्टर महाराणा मैनेज्ड एंड ही स्पोक लाय एंड ही लाइड टू द पब्लिक से पब्लिक को मिछ कथा कहले कौन कहले जे ए जणकर ए गांर जणे भद्र व्यक्ति मिनिस्टरंकर कैपटी को चोरी कर नै जाइछन्ती सो वेल टू preserve it is a sacred memento he was obliged to take it away secretly because otherwise the honorable minister of fisheries and fine arts who is a burning example of humanity would never have permitted our friend the nobleman to view the cap as anything sacred so ei pavitra cap tiku se neba pai ichuk thile and he would have asked for the permission but the person ke se noble se bhadra vyakti didn't want to disturb the person बाबू बीरकिशोर से डिस्टर्ब करने चाहिए एंड ही अल्सो न्यू दैट जे मिनिस्टर मत कैप टी देवे ना इट इज अ वेरी यूनिक थिंग एंड आई टुक इट विदाउट हिज परमिशन से ये मेनसन कले मिस्टर महाराणा से माकड़ नेबा कथा न कहीकि से कौन कहले गाँव जो भद्र व्यक्ति कैप टी नहीं जाइंटी एंड लाइक मिनिस्टर काले परमिशन देवे न देवे से ये भाव धरिक नहीं जाइंटी एंड Next, what is mentioned here in the next paragraph, we should read it properly. Sri Maharana stopped and brought out of his pocket. And during his speech, he stopped for a while and he moved his hand towards his pocket. Tangar pocket adu to his pocket, se kon gal tanga pocket adu hatodi nele. And out of he brought out of his pocket and handkerchief full of coins. Coin re bharti tankar rumal kadile. And mentioned something to the public. Public को कौन कहले holding it before the audience said, well, ladies and gentlemen, our friend, आमर से भद्र व्यक्ति कौन कहते has requested me to place this humble amount of 101 rupees at the disposal of the honorable minister. एक कथा कही से भद्र व्यक्ति जे से केप टी नहीं 101 टंका से गोटे राशि देते मिनिस्टर को एज ए मोमेंटो गोटे ये भाव देते एंड इट सुड बी डिपोजिटेड बिफोर हिम तखे यहाँ डिपोजिट हाँ दरकार बोलकर से भद्र व्यक्ति मत कही जाइंट एंड ही हाज गिवेन मी 101 रुपीज एन अमाउंट यही टाँग मत कैप बदल इन हिज ब्लेस्ड लाइफ मिशन आई एम विथ हिम द सर्विस अफ द पीपल थ्रू फीस एंड फाइन आर्ट्स सो यही मिनिस्टरी को एति टा देवाई से मत कही जाइंटी एंड इट इज हिज ग्रेटनेस हु स्पोक अबाउट इट मिस्टर महाराणा जी कि पूरा मिछ कथा कही एंड ही डिडेंट मेंशन अबाउट हिज मंकी झांडू झांडू विषय से किसी कहले ना जे प्रकृत कैप नहीं मिछ कथा कहले कौन जे ये गाँव जो भद्र व्यक्ति नहीं जाता बदल से 101 टंका राशि मिनिस्टर फंड को से दान कर सो इन द नेक्स्ट पाराग्राफ वी आर गोइंग टू डिस्कस श्री महाराणा बोर्ड ए एंड हैंडेड ओवर द मनी टू द मिनिस्टर इमिडिएटली सांगे सांगे से कौन कले मिस्टर महाराणा ही डिपोजिटेड दैट अमाउंट
टू द मिनिस्टर को देदेले से टंका विथ द मोस्ट ग्रेसफुल गेस्चर एक्सेप्टेड इट मिनिस्टर भी एक्सेप्ट कले एपेलोज एंड वर्ड्स ऑफ वंडर एंड अप्रिसीएशन ब्रोक आउट लाइक अ ह्यूरिकेन इवन द मिनिस्टर एंड श्री महाराणा क्लैप्ड देयर हैंड्स समस्त एवरीबॉडी क्लैप्ड देयर हैंड्स इन कोरस समस्ते एकाठी कौन कले ताली मारिबा को लागिले फॉर दैट स्टेटमेंट एंड फॉर दैट पोस्चर ऑफ अ नोबल मैन बोलिकर आम जानूचु देन ऑफकोर्स द मिनिस्टर स्पोक फॉर टू एंड अ हाफ आवर्स पखापाखि 2 घंटा 30 मिनट धरिकर मिनिस्टर भाषण देले एंड ड्रिंकिंग अ ग्लास ऑफ मिल्क इन बिटवीन तापर से भितरे गोटे ग्लास मिल्क भी पीछे एट द एंड ऑफ व्हिच ही डिक्लेयर्ड दैट एज अ मार्क ऑफ रिस्पेक्ट टू द अननोन एडमायर ऑफ हिज तांकर से प्रशंसक रिस्पेक्ट देवाई भी से किसी कथ कहले एंड ही अल्सो हाड डिसाइडेड टू रिमेन बेयर हेडेड से स्थिर कले जे मु पूरा मरला पर्यंत और होल लाइफ आई विल स्टे और आई विल रिमेन बेयर हेडेड बिना कैप्रे मु रही बोलकर से कहते सो व्हाइल नाइट ऑल्दो द गुड अर्थ डिडंट लैक फॉर कैप्स इन फैक्ट अ सर्ज ऑफ कैप्स हैड ऑलरेडी ट्राइड टू क्राउन हिज अनडाउंटेड हेड सो बहुत चेष्टा करते समस्ते जे कैप पिंधिक ये को मिनिस्टर को कैप देवा पे किंतु इट वाज नॉट लाइक दैट एंड ही डिसाइडेड टू स्टे बेयर हेडेड सो सुन माय सुख गेव वे टू डबल एज्ड फीलिंग फॉर श्री महाराणा एंड एप्रिसिएशन ऑफ हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड अ सैडनेस फॉर हिज हैविंग टू स्पेंड 101 रुपीज टू कवर झांडू सो व्हाट वी केम टू नो एज ए रीडर आम गोटे रीडर भाव में कौन जानवाक पाइल जे द राइट मेनसनड एवरीथिंग इन डिटेल बट मिस्टर महाराणा डिडंट स्पीक द ट्रुथ टू द पब्लिक और द ऑडियंस एंड टू मिनिस्टर मिनिस्टर को नहीं कि क्या सतकथा कहले ना एंड टू ही यूज्ड हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड टू सेव झांडू झांडू को सेव करने एंड टू कवर झांडू ही मेड अ प्लान दैट समबडी हैज डोनेटेड 101 रुपीज से कथा से कहले हाथ से सेती टंका देले व्हिच वाज कंप्लीटली फुल ऑफ कॉमेडी एज वी कैन डिस्कस सो द नाइट ऑल द रेस्पेक्टेबल पीपल ऑफ द एरिया पार्ट लुक ऑफ द डिनर दैट द रिसेप्शन कमिटी थ्रू इन ऑनर ऑफ द मिनिस्टर सो देर वाज अ डिनर पार्टी ऑर्गेनाइज्ड इन द नाइट एंड हु वर इनवाइटेड ऑल द नोबल पर्सन्स एंड रेस्पेक्टेबल पर्सन्स ऑफ दैट लोकेलिटी had come to attend and had to take their dinner there and it was organized by Mr. Maharana in honor of the minister. Minister ko udeshya re ta organize kar jaitla samaste esteemed guest guda ko asikar pahunchithile. And what happened in the next? What and homage paid to the honorable thief? So, but when I saw Sri Maharana in the morning, I could immediately read in his eyes the guilt that haunted him. And in the next morning, the writer मनोज दास नोटिस दैट द पर्सन्स फेस कार मिस्टर महाराणा फेस वाज लुकिंग क्वाइट डिफरेंट एंड व्हाट वाज दैट ही वाज फीलिंग दैट ही इज दैट ही हैड कमिटेड अ मिस्टेक गोटे से देखी पारुथले जे तांकर आखिरे गोटे किछि गोटे फेस रे गोटे प्रकार अलग जिनस देखा जाउथला दैट समथिंग वाज हंटिंग टू द पर्सन मिस्टर महाराणा किछि जिनस गोटे तांको घारुथला एंड से देखी पारे से दोष घरुला एटलिस्ट व्वेन एव ही सॉ मी श्री महाराणा पेरहाप्स हाड नेवर अल्टर्ड अ लाय श्री महाराणा पेरहाप्स हाव नेवर अल्टर्ड ए लाय बट व्वेन एट लास्ट ही अल्टर्ड ही डिड सो बिफोर थाउजेंड्स ऑफ पीपल राइटर कहते आई हैव नेवर सीन एंड आई हैव नेवर नोटिस्ड दैट मिस्टर महाराणा वुड नॉट हैव अल्टर्ड लाय से करी नथिबे किसी मिछ कथा कही नथिबे बट ऑन दैट पर्टिकुलर डे ही स्पोक और ही लाइड टू द पब्लिक एंड द ऑडियंस एंड इट वाज 10,000 ऑडियंस थाउजेंड्स ऑफ ऑडियंस को सामना रे से जो मिछ कथा डी कही चंती फाइनली से कही दे चंती बिफोर किंतु ता पूर्व से कही चंती कि ना द राइट जानी नांती बट जे सतरे से आगु मिछ कही चंती कि ना बट जो मिछटी कहले से बर्तन ऑन दैट पर्टिकुलर डे व्वेन ही वाज ट्राइंग टू स्पीक और व्वेन ड्यूरींग हिज स्पीच स्पीच समय से किसी गोटे बहुत बड़ मिछ कथा कही सो गॉड अपार्ट एट लास्ट देर वाज वन क्रिएचर दैट इज माई सेल्फ हु न्यू दैट ही वाज नो लंगर ए मैन ऑफ ट्रूथ एंड फाइनली द राइटर केम टू नो अबाउट इट मिस्टर महाराणा हु हिमसेल्फ वाज नोन अ ग्रेट मैन इन दैट लोकालिटी एंड ही वाज नोन एज अ पेट्रियट
लेटर द राइटर केम टू नो द ट्रुथ ऑफ द पर्सन दैट ही वाज नॉट अ ट्रू पर्सन ही वाज नॉट अ मैन ऑफ ट्रुथ से आउ गोटे सत्यवादी नथिले सेटा से जानिपारिले किए द राइटर मिस्टर मनोज दास हु वाज वाचिंग दैट इवेंट फ्रॉम द बिगनिंग एज आई मेनशनड यू सी लोक किए आमर मनोज दास सर देखिंट पूर्व मूलर देखुंट घटनाटी विषय से वर्णना करते हाउ इट कैन बी एक्सप्लेन टू द रीड एज इट इज कम्प्लीटली द आईडिया ऑफ द राइटर मिस्टर मनोज दास सर ये जो लेखाटी इट्स नॉट ए सिंपल राइटिंग स्किल एक्चुअली इट इज फुल ऑफ कॉमेडी इट इज फुल ऑफ सस्पेंस एंड हाउ ही ग्लोरीफाइड द मिनिस्टर हाउ ही ग्लोरीफाइड मिस्टर महाराणा एज ए पेट्रियट बट लेटर ऑन ही लाइड टू द थाउजेंड्स ऑफ ऑडियंस गोटे एत बड़ ग्रेट महान लोक बोलकर आम कौ से लोकालीटर से किभली मिछ कही पारे एक कहुची एंड फाइनाली द राइटर केम टू नो दैट द पर्सन मिस्टर महाराणा वाज नॉट अ मैन ऑफ ट्रुथ से आ सत्यवादी नथिले सो द मिनिस्टर हाउ एवर लुक्ड एक्सट्रीमली डिलाइटेड ये समय मिनिस्टर लुक्ड एक्सट्रीमली डिलाइटेड खुशी देखा जाउतले ही डिडंट सीम टू नोटिस विथ व्हाट कंस्ट्रेंट्स श्री महाराणा वाज कंडक्टिंग हिमसेल्फ बिफोर हिम कोई भाया जिनस चली कौन कौन जिनस से करुंट द पर्सन बाबू वीर किशोर वाज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली एक्चुअली जाणी पार ना सी बट लेटर ऑन वी विल कम टू नो इन द नेक्स्ट क्लास हाउ द पर्सन मिस्टर महाराणा व्हाट काइंड ऑफ सिचुएशन ही इज फेसिंग आफ्टर दैट से कोई भाया सिचुएशन फेस कर जानवा थैंक यू फॉर वाचिंग।